कोई। क्या बोल रहे हैं? बहिन चौथ बोल रहा है। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। जलवा है हमारा। आप कौन? कहाँ लगाया फोन? आपका क्या नाम है? हमसे क्या कर... अभी मजा आएगा ना भिड़ो। आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी। निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। मेरे को जाना पड़ेगा। खाओ माँ कसम। इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। सही खेल गया बेंच। आज के लिए फिलहाल इतना ही। आइए देखते हैं दर्शन मजा आएगा। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। लौड़ा का सरकार है। ये बिक गई है गवर्नमेंट। कुछ भी सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, माता चोद के बच्चे। बात तो सही है। ए, सफेद कपड़ा। ओ ए, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद। ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया, गमछा भी खुल गया मेरा। लेंटी ये देखिए, गमछा क्या हुआ? क्या बोलूं मैं इस पे? क्या बोलूं क्या अब मैं इस पे? मैं कुछ बोल ही नहीं सकता। वेल डन, तालियां होनी चाहिए यार हमारे लिए।